तो हेलो फ्रेंड्स, नए व्लॉग में आपका स्वागत है। और इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा ये मेरी स्कोडा स्लाविया है जिसमें कि रैटलिंग साउंड कहाँ कहाँ से आती है। तो मेरे में जो रैटलिंग साउंड है वो चेसिस बोनेट से नहीं आती, ठीक है। मतलब जो केबिन का बोनेट होता है आगे वाला, मैं आपको दिखा देता हूँ, वहाँ से नहीं आती, ठीक है। और जो साउंड आती है मेरी इस हैंड ब्रेक से आती है। मैं इस हैंड ब्रेक को प्रेस कर लेता हूँ टाइट करके, तो साउंड होनी बंद हो जाती है, ठीक। और गेट से साउंड आती है, जो स्पीकर रबड़ होती है उस पर टिक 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 होती है उसमें, और बोतल होती है वहाँ से साउंड आती है थोड़ी, तो वो आप अपना ध्यान रखिएगा, ठीक। बाकी मैं आपको फ्रंट के कैमरे से शूट कर रहा हूँ, बाकी मैं रियर कैमरे से आपको दिखाता हूँ। तो गाइस ये देखिए, ये हमारी हो गई स्कोडा स्लाविया, ठीक है। और ये जो है इस चीज़ को प्रेस कर लेते हैं टाइट करके, तो साउंड आनी बंद हो जाती है, ठीक है। ठीक, तो आपकी गाड़ी में साउंड आ रही होगी, आप महसूस कर रहे होंगे यहाँ से साउंड आ रही है, ये हिल रहा है, या कहाँ से आ रही है, ये हिल रही है, या फिर इसके अंदर कुछ है कम इसके ग्लव बॉक्स के कहाँ से साउंड आ रही है। तो यही दिक्कत पड़ती है, तो आप चेक करिएगा, आप इस चीज़ को प्रेस करके देखिएगा। और मैंने खुद चेक कराया, मतलब इसमें मुझे खुद पता नहीं चल रहा साउंड निकल कैसे रही है। तो इस चीज़ को मैं रेक्टिफाई करूँगा, ठीक है। आप वीडियो में बने रहिए और मेरे चैनल को कर लो सब्सक्राइब, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में इस चीज़ को किस तरीके से सॉल्यूशन करता हूँ साउंड आने के बंद का, ठीक है। तब आपको बेल आइकन दबा देना, इससे आपको नोटिफाई मिल जाएगा जैसे मैं इस वीडियो डालूंगा, ठीक है। तो बाकी तो आप समझदार हैं, सब्सक्राइब कर लोगे तो बस आपका प्यार मुझे मिल जाएगा, बस मुझे मोटिवेशन मिलेगा। तो और आपको जो भी पॉइंट पे स्लाविया के कोई भी पॉइंट पे अगर आपको वीडियो चाहिए किस टॉपिक में बनाऊं, तो बिल्कुल आप मुझे कमेंट करके बताइए, मैं उस टॉपिक पे ज़रूर वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो बाकी मैंने चेक कर लिया, साउंड किधर से भी नहीं आती है। तो इस वाले जो गेट है यहाँ से, इस वाले गेट में से भी साउंड नहीं आती है, ठीक। तो ये कुसाक में क्या है, कुसाक में एक रबड़ बैंड होता है, तो रबड़ बैंड वो टिक टिक करता है, उससे भी ये साउंड आती है। बस स्लाविया में रबड़ बैंड नहीं आता, ठीक है। तो वो वाला सीन है, ठीक। तो बाकी कोई दिक्कत नहीं है, यही इसी चीज़ से मुझे साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, तो वो मैंने पकड़ ली है उसे। अब मैं इस चीज़ को सॉल्यूशन देखूंगा, कुछ क्या सॉल्यूशन आता है, ठीक। बाकी आपको पता ही है, ये आपकी स्लाविया का इंटीरियर सब वीडियो आपने देख रखी है। अगर आपने मेरी वीडियो नहीं देखी है, मैंने स्लाविया की पूरी एसेसरीज़ के बारे में वीडियो बनाई है, तो वो वीडियो जाके देख लेना। आप चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। जो भी कुछ है वीडियो को लाइक करो, हिट द लाइक बटन, डू कमेंट, और लव यू सो मच गाइस।